दमोह से राजेंद्र संवाददाता फोन लाइन पर जुड़ गए हैं। राजेंद्र, दमोह में क्या स्थिति आप देख पा रहे हैं? बारिश लगातार हो रही है, लोग कितने परेशान हैं इसकी वजह से? जी, मैं बताना चाहूंगा, दमोह जिले में हो रही 2 दिन से लगातार बारिश में व्यवस्था बहुत यहाँ पर भंग है और रिमझिम बारिश ने कहीं न कहीं रक्षाबंधन एवं 15 अगस्त की उसमें व्यवस्थाओं को बाधित किया था। वहीं नरसिंहगढ़ और हटा की बात की जाए तो दोनों नदी, जूड़ी नदी एवं ये नदी नाले उफान पर है। और जल भराव से प्रशासन कैसे फेस कर रहा है उसको? जल भराव को कैसे निकालने का काम प्रशासन की तरफ से हो रहा है? जी, कहीं न कहीं मैं बताऊं तो दमोह नगर पालिका से ना अभी तक कोई व्यवस्था की गई है पानी की, और कहीं न कहीं व्यवस्था ठप नजर आ रही है, क्योंकि पानी का भराव दमोह एवं दमोह के अनेक क्षेत्र तेंदुखेड़ा की बात की जाए तो सभी नाले उफान पर है, जिसमें लोगों को आने जाने में व्यवस्थाओं में बहुत बाधित हो रहे हैं। और ऐसे में मौसम को देखते हुए प्रशासन की तरफ से कोई हिदायत आम लोगों के लिए? नहीं, प्रशासन की ओर से तो अभी ऐसी कोई वो नहीं प्रक्रिया जाहिर की गई है, और सभी नाले उफान पर हैं और यातायात व्यवस्था ठप हो चुकी है, चाहे तेंदुखेड़ा की बात की जाए, चाहे दमोह जिले के हटा की बात की जाए। तो अभी ऐसा मौसम कब तक बना रहेगा राजेंद्र? कोई सूचना मौसम विभाग की तरफ से? नहीं, तो अभी तो 2-3 दिन तक ऐसी रिमझिम बारिश बताई जा रही है। कल भी लगातार बारिश होती रही है, तो सभी नाले उफान पर हैं। लोग कितने प्रभावित हो रहे हैं राजेंद्र? क्योंकि जब बारिश लगातार होती है तो बिजली गुल हो जाती है, पानी की समस्या पैदा हो जाती है। जी, कहीं न कहीं बताएं तो दमोह नगर पालिका में जो नालियों की सफाई नहीं की गई थी और पानी की जो निकासी न होने के कारण लोगों के घरों में पानी भर जाता है और निकलने में लोगों को दिक्कत होती है। क्या नगर निगम अपनी जिम्मेदारी को निभाता हुआ नजर आ रहा है उस बीच? नहीं, नगर निगम ना अपनी जिम्मेदारी को निभाते नजर आ रहा है, ना उनकी ओर से ऐसी कोई व्यवस्था साफ सफाई की गई है। दमोह में बताएं तो बस स्टैंड की भी बात की जाए तो वहाँ पर भी पूरे में कीचड़ का जमाव है। जो यात्री रक्षाबंधन एवं त्योहारों के लिए अपने घर के लिए गए थे और लौट कर भी आ रहे हैं, तो उन्हें मुश्किलों का सामना करना पड़ा है। जनजीवन कैसे अस्त व्यस्त हुआ है? ऑफिस जाने वाले लोग, जो छोटे कारोबारी हैं लोग, जो रेहड़ी पटरी वाले लोग हैं, उनको किस तरीके का खामियाजा उठाना पड़ रहा है राजेंद्र? जी, मैं बताना चाहूंगा, जो दमोह से सागर रोड और पथरिया के लिए गया है तो वहाँ पर एक छोटा पुल बना है, तो वहाँ से यातायात व्यवस्था भंग हो चुकी है और करीब 1 दिन तक वहाँ पर जाम लगा रहा है। तो हालांकि पुलिस प्रशासन मौके पर मौजूद है, मगर छोटा पुल होने के कारण लोगों को निकलने में असुविधा हो रही है। तो दूसरी ओर जो तेंदुखेड़ा का पुल बना है वहाँ से भी लोग। राजेंद्र, दमोह में बारिश से किस तरीके का नुकसान आप देख पा रहे हैं? नहीं, वो यहाँ पर बारिश से किसानों का नुकसान है और जीवन अस्त व्यस्त भी है। लोग, कर्मचारी लोग या जो छोटे लोग कहें तो उन्हें निकलने में बहुत अव्यवस्थाएं हो रही हैं। शुक्रिया राजेंद्र तमाम जानकारी के लिए। यह दमोह के हालात जो हमने आपको बताए, हमारे संवाददाता पूरी जानकारी दे रहे थे कि वहां पर जल भराव की ऐसी स्थिति है कि लोगों का निकलना दूभर हो रहा है। लोग इस स्थिति से जूझ रहे हैं, लेकिन अपने काम को तो करना ही है। जिंदगी थोड़ी ठप हो गई है, पटरी पर कुछ ही दिनों बाद आएगी, क्योंकि बारिश अभी कुछ दिन होती ही रहेगी। और ऐसे में अब देखना यह है कि कितने दिन मध्य प्रदेश के कई जिलों में बारिश का कहर देखने को मिलेगा।